Hello everyone, my name is Sonam Sandhu and today I'm here to discuss a very important topic, and the topic is related to planning. What exactly is planning? How do you need to plan an essay? So in this session, firstly I'm going to explain why planning is essential and then how do you need to plan your answer. So basically guys, there are so many students who are not getting their desired band score. There are students who are facing problem in essay writing. They don't even get enough ideas, or they are not they don't know how to write it properly. They are not being coherent as well. Unnecessary, they are writing illogical things. So I'll suggest you to go for the planning phase. Basically, planning is the most important thing here, because without planning, you'll not be able to write your essay coherently. And what exactly is coherent? Coherence means when you have to write, you're writing an essay and you are writing it logically. You are, all the ideas are correlated to each other. Ideas are connected to each other. So for that, you need to plan. And planning the essay is like what all steps are essential and what all things do you need to do in order to plan your essay effectively. I can assure you one thing, guys. Those who are unable to get their score, those who are unable to get the desired band score, they'll be getting minimum 0.5 band extra if you'll start planning every single day. But one thing is there, for minimum 15 essays, you should adopt this method. Let's say you have adopted this method and now you're practicing the same for minimum 15 essays. From 16th essay onward, this has become a habit for you, and like this will definitely become a habit for you and you will not face any problem when it comes to planning. So now try to understand what exactly is planning. What all do you need to do when it comes to planning your answer? So if you want to plan your answer, the first step here is using my RTU strategy. For that, you can go through my one of my videos, that is Mool Mantar for IELTS. So you can go through that, you'll understand it in detail. Basically, this is about reading the question twice. Okay, so I'll recommend you to read the question twice. After that, you should basically translate the same in mother tongue, either in Hindi or in Punjabi or in any regional language. So you're translating the same in mother tongue. And in the last step, you'll be underlining or circling the major keywords. What all keywords you find that these are the major keywords, you'll be circling those keywords. This is the first step of planning. Once this is done, then you will be proceeding further to body paragraph 1 and body paragraph 2. How are you going to plan your body paragraph 1 and body paragraph 2 so that your essay becomes coherent? Okay, to write an essay effectively, you really need coherence in that essay and task response as well. So here we'll be discussing how do you need to plan body paragraph and body paragraph 2. But firstly, I'm going to explain you this, like according to the question given here. So looking at the question is, some people believe that school children should not be given homework by their teachers, whereas others argue that homework plays an important role in the education of children. Discuss both of these views and give your opinion. So clearly I have, like, let's say I've read the question and I really know what exactly is there in the question. Kuch log mante hain, some people is like a section of society or group A kehlo, theek hai? So some believe, kuch log mante hain ki school children should not be given homework, unhe homework nahi milna chahiye unke teacher se, theek hai? So not given homework, theek hai? Ab ye kya hai? Some believe, theek hai? School children should not be given homework, theek hai? So children, school should not be given homework by their teachers, okay? Whereas others argue, अब क्या है, others argue क्या कर रहे हैं, वो ये argue कर रहे हैं कि homework जो है एक बहुत ही important role play करता है. So homework plays important role in education of children, ठीक है. So इन्होंने दो points explain कर रहे हैं. First point कर रहा है कि कुछ लोग मानते हैं कि school children को जो है homework नहीं मिलना चाहिए अपने teachers के through, ठीक है. Whereas others मानते हैं, अदर ये आर्ग्यू करते हैं. आर्ग्यू क्यों करते हैं? क्योंकि उनका व्यू बिल्कुल ऑपोजिट है. वो कहते हैं कि होमवर्क मिलना चाहिए, होमवर्क एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है चिल्ड्रन की एजुकेशन में, ओके. अब उन्होंने पूछा, डिस्कस बोथ ऑफ दीज व्यूज एंड गिव योर ओपिनियन. अब ये बोथ व्यूज डिस्कस करो, बोथ ऑफ दीज व्यूज, जो भी ये दोनों व्यूज है ये डिस्कस करो और अपना ओपिनियन दो, ठीक है. सो वी क्लियरली नो कि वी हैव टू डिस्कस टू व्यूज हेयर,
सो अब हम कैसे डिस्कस करेंगे. अब मैंने क्या कर लिया, आई हैव ऑलरेडी रेड द क्वेश्चन ट्वाइस, ट्रांसलेटेड एंड अंडरलाइन द मेजर कीवर्ड्स. सो अगर मैं खाली अंडरलाइंड और सर्कल वर्ड्स को ही पढ़ूंगी तब भी मुझे क्लियरली समझ आ जाएगा कि वॉट एग्जैक्टली इज देयर. सम बिलीव स्कूल चिल्ड्रन नॉट गिवन होमवर्क टीचर्स, अदर्स आर्ग्यू होमवर्क प्लेज इंपॉर्टेंट रोल, ठीक है, विन इन एजुकेशन. होमवर्क किसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, एजुकेशन में. सो आई एम श्योर अबाउट टू पॉइंट्स, ठीक है. सो मुझे पता है कि फर्स्ट व्यू क्या है और मेरा सेकेंड व्यू क्या है, बट वेन आई एम राइटिंग द एसे मैं हमेशा भूल जाती हूँ कि वॉट एग्जैक्टली डू आई हैव टू राइट. देखो क्लियरली इट्स देयर कि डिस्कस बोथ व्यूज है, तो आपको फर्स्ट व्यू को सपोर्टिंग पॉइंट्स लिखने हैं, सेकेंड व्यू के सपोर्टिव पॉइंट्स लिखने हैं. सो सम बिलीव स्कूल चिल्ड्रन नॉट गिवन होमवर्क, ठीक है. सो आप बॉडी पैराग्राफ वन के जस्ट नीचे आप लिखोगे वाई, क्योंकि उन्होंने बोला है सम पीपल सम बिलीव करते हैं, कुछ मानते हैं कि चिल्ड्रन को नॉट बी गिवन होमवर्क, ठीक है. वाई नॉट, ठीक है, वो क्यों मानते हैं कि नहीं मिलना चाहिए होमवर्क, वाई नॉट गिवन होमवर्क. बाकी तो मुझे पता ही है कि स्टूडेंट्स को होमवर्क नहीं देना चाहिए और स्टूडेंट्स को होमवर्क नहीं मिलना चाहिए टीचर्स के थ्रू, ठीक है. सो वाई नॉट गिवन होमवर्क. अब मुझे पता है कि मैं इसी के ही पॉइंट्स लिखूंगी, क्यों होमवर्क नहीं मिलना चाहिए, वाई नॉट गिवन होमवर्क, ठीक है, आर वाई शुड नॉट बी गिवन होमवर्क. सो मुझे पता है मैंने सारे वर्ड्स नहीं लिखने, बस एक क्रक्स लिख देना है कि मुझे पता है वॉट द क्वेश्चन इज डिमांडिंग. हाउएवर इन बॉडी पैराग्राफ टू दे आर आर्ग्यूइंग कि प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल. सो मैंने यहाँ क्या लिखूंगी, आई विल बी राइटिंग इन एजुकेशन. सो नाउ वॉट इज हैपनिंग, वाई नॉट गिवन होमवर्क, होमवर्क क्यों नहीं मिलना चाहिए, एंड होमवर्क प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल, ठीक है. सो अब मुझे पता है कि मुझे सपोर्ट क्या करना है, आई हैव टू सपोर्ट कि होमवर्क क्यों नहीं मिलना चाहिए. मैं रीजन दूंगी क्योंकि कुछ लोगों का मानना है सम बिलीव डैट, सम पीपल की जगह आई कैन राइट सम. अब इन दिस प्लानिंग स्टेज एज वेल वील हैव टू राइट दिस सिनोनिम्स एज वेल. फॉर सम पीपल वॉट विल आई बी राइटिंग, आई विल बी राइटिंग सम. बिलीव की जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, ठीक है, वॉट कैन आई राइट फॉर बिलीव, इंस्टेड ऑफ बिलीविंग मैं ये लिख सकती हूँ कि सम थिंक ओपाइन. ओके, स्कूल चिल्ड्रन स्टूडेंट्स लिख सकते हैं ना, लर्नर्स शुड नॉट बी गिवन होमवर्क, मस्ट नॉट कर सकते हैं, ठीक है, गिवन होमवर्क, ठीक है, गिवन वर्क बाय स्कूल, ऐसा कुछ हम लिख सकते हैं. शुड नॉट बी असाइंड वर्क बाय स्कूल, गिवन की जगह असाइन कर सकती हूं मैं. सो आई नीड टू राइट दिस सिनोनिम्स एज वेल सो दैट आई नो व्हाट एग्जैक्टली इज गोइंग ऑन. इंपॉर्टेंट रोल की जगह क्रूशियल लिख सकती हूं, वाइटल लिख सकती हूँ, प्रोमिनेंट लिख सकती हूँ. सो आई रियली नो वॉट एग्जैक्टली डू आई नीड टू डू. गाइज आई एम गोइंग टू सजेस्ट यू वन थिंग, आई मस्ट हैव मेंशन इन माई प्रीवियस वीडियोज एज वेल, कि प्लानिंग शुड बी डन फॉर 7 to 8 minutes. वेन यू आर राइटिंग द एसे यूर प्लानिंग शुड बी ऑफ, प्लानिंग स्टेज शुड बी ऑफ 7 to 8 minutes. यू विल बी रीडिंग द क्वेश्चन ट्वाइस, आफ्टर रीडिंग द क्वेश्चन ट्वाइस यू विल बी ट्रांसलेटिंग द सेम इन मदर टंग, देन यू विल बी अंडरलाइनिंग और सर्कलिंग द मेजर कीवर्ड्स, एंड देन यू विल डिसाइड वॉट एग्जैक्टली यू विल बी राइटिंग इन बॉडी पैराग्राफ वन. अब इन्होंने बोला डिस्कस बोथ ऑफ दीज व्यूज, देर इज नो लाइक, देखो आई विल सजेस्ट कि आप सिंगल व्यू को भी एक्सप्लेन करने के लिए वन रीजन भी दे सकते हो, वाई नॉट गिवन होमवर्क, सो डैट दे कैन एन्जॉय देयर लाइफ, they can focus on extra curricular activities, their life will be burden free, they'll have less stress. So you can explain every single thing, ek point up bana ke you'll have to explain why not given homework. ab agar aap is tarike se planning start karoge, I can assure you your answer will be coherent every single time, as it is going to help you. And why will it be helping you? देखो practically speaking, I know कि I have already written like this. So मैं clear हूँ throughout the end और throughout the essay I'm clear कि मुझे लिखना है कि homework क्यों नहीं मिलना चाहिए. So क्यों नहीं मिलना चाहिए by school? मैं उसी के ही point लिखूंगी. Then body paragraph 2 में homework play an important role in education. So body paragraph 2 में मुझे clearly पता है कि क्या है, important role in education. ठीक है. So
आई रियली नो कि क्या है होमवर्क. अगर आपको लगे कि ज्यादा लेंदी आपको लग रहा है, सो आप डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हो, होमवर्क इम्पॉर्टेंट इन एजुकेशन. वाई, अब वाई लिख दो. अब आपको पता है आपको इसका रीजन देना है कि क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज सेकेंड जो सेक्शन ऑफ सोसाइटी है दे थिंक दैट होमवर्क इज इम्पॉर्टेंट फॉर एजुकेशन. सो बेसिकली आपको पता है होमवर्क इंपॉर्टेंट है, तो आप उसी के ही पॉइंट लिखोगे कि क्यों इंपॉर्टेंट है. एज इट इज मेकिंग दम डिसिप्लिन, डिसिप्लिन बना रहा है. दे नो द वैल्यू ऑफ वर्क, दे'ल डेफिनेटली बी वैल्यूइंग देयर पेरेंट्स मोर. इफ पेरेंट्स विल असाइन समथिंग टू देम, दे'ल ऑल्सो फॉलो द ड्यूटी, दे'ल बिकम मोर ओबीडियंट. सो पॉइंट इज उनको गुड मैनर्स सिखा रहे, डिसिप्लिन बना रहे, ओबीडियंट बना रहे, उनकी नॉलेज भी इंक्रीज हो रही है. सो आई विल बी एक्सप्लेनिंग दिस ओनली. क्लियर सा सिंपल गाइज ये है कि डिस्कस बोथ व्यूज है, तो फर्स्ट व्यू डिस्कस करना है और बताना है कि क्यों, सेकेंड व्यू डिस्कस करना है बताना है क्यों, एंड देन दे हैव आस्क गिव योर ओन ओपिनियन. देर इज नो पॉइंट दैट यू विल बी मेकिंग अनदर पैराग्राफ फॉर योर ओपिनियन. आप किसी ना किसी एक साइड पे होगे और यू विल बी लाइक इन बिटवीन बोथ, कि आपको लगता है कि होमवर्क मिलना भी चाहिए पर ज्यादा नहीं मिलना चाहिए. अकॉर्डिंग टू यू होमवर्क इज इंपॉर्टेंट बट इट शुड नॉट बी गिवन इन एक्सेस. ठीक है, दे शुड गेट सम फ्री टाइम फॉर देयर एक्स्ट्रा करिकुलर और लेजर एक्टिविटीज. सो बट यू विल बी राइटिंग योर ओपिनियन इन इंट्रोडक्शन इट सेल्फ. ओके, सो हेयर यू विल जस्ट बी एक्सप्लेनिंग दिस. सो गाइज, दिस इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग. और ये एक मैंने पर्टिकुलर एसे के लिए बताई है, डिस्कस बोथ व्यूज. ओके, सो आई विल जस्ट रिकमेंड यू टू वॉच द वीडियो टिल द एंड. जैसे आप पूरी वीडियो देखते हो, लिसन इट ट्वाइस, ठीक है, सो डैट यू अंडरस्टैंड एवरी सिंगल मीनिंग इन द वीडियो. आफ्टर दैट डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन क्या ये मेथड इफेक्टिव है. बट मिनिमम 15 एसेज आप सेम मेथड से करोगे, 15 एसेज आपको सेम मेथड से करने हैं, एंड देन यू विल बी टेलिंग इफ इट्स इफेक्टिव. आई विल डेफिनेटली बी मेकिंग मोर वीडियोज रिलेटेड टू दिस. इफ इट्स अ थम्स अप, गिव मी अ थम्स अप. बताओ मुझे कमेंट्स में दैट यू रियली लाइक द मेथड. 15 डेज तक फॉलो करो और 15 एसेज लिखो. अगर सब कुछ आपको बिल्कुल ठीक लगता है इसके थ्रू, तो डू लेट मी नो एंड आई विल मेक मोर वीडियोस. जो आपके बाकी के 4 एसे टाइप्स हैं, आई विल बी मेकिंग प्लानिंग वीडियो फॉर दैट एज वेल. सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज सेशन गाइज. इफ यू रियली लाइक द वे आई टॉट यू एंड इफ यू रियली लाइक माई टीचिंग स्टाइल, देन डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स. थैंक यू सो मच.